ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਅਜੀਤ ਵੈਬ ਟੀਵੀ ਵੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਪਰਮਜੀਤ ਕੌਰ ਸੈਣੀ। ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਲੇਖਕ ਬੀਰ ਸਿੰਘ ਦੀ ਕਲਮ ਦੀਆਂ ਚੰਦ ਲਾਈਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਜੀ ਕਰਦਾ ਏ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਕਿ ਮੈਂ ਦਿਲ ਦਾ ਕੱਢ ਗੁਬਾਰ ਦੇਵਾਂ, ਧਰਮਾਂ ਦੇ ਧੁੰਦਲੇ ਸ਼ੀਸ਼ੇ 'ਤੇ ਸੱਚ ਦਾ ਪੱਥਰ ਮਾਰ ਦੇਵਾਂ। ਮੈਂ ਮੰਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਆਖਾਂਗਾ, ਮੈਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਨਾਮ ਰਾਮ ਦਾ ਬੋਲਾਂਗਾ, ਮੈਂ ਘਰ ਖੁਦਾ ਦੇ ਜਾ ਕੇ ਬਾਲੂੰਗਾ ਮੋਮਬੱਤੀਆਂ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਘਰ ਯਿਸੂ ਦੇ ਜਾ ਕੇ ਰੋਜ਼ਾ ਖੋਲਾਂਗਾ। ਜੀ ਹਾਂ, ਇਸੇ ਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਏਕਤਾ, ਪਿਆਰ, ਦੋਸਤੀ ਅਤੇ ਭਾਈਚਾਰਕ ਸਾਂਝ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਹਰ ਸਾਲ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਿਹਾੜੇ ਮੌਕੇ ਭਾਰਤ ਪਾਕ ਸਰਹੱਦ ਵਾਹਗਾ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ, ਜਿੱਥੇ ਹਿੰਦ ਪਾਕ ਦੋਸਤੀ ਦੇ ਲਈ ਯਤਨਸ਼ੀਲ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਦੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸਰਹੱਦ 'ਤੇ ਮੋਮਬੱਤੀਆਂ ਜਗਾ ਕੇ ਦੋਵਾਂ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਮਨ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਏ। ਮੋਮਬੱਤੀਆਂ ਜਗਾ ਕੇ ਦੋਵਾਂ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮਨਾਂ ਵਿੱਚ ਏਕਤਾ ਅਤੇ ਪਿਆਰ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਨੂੰ ਰੋਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਏ। ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਅਜੀਤ ਟੀਮ ਦੀ ਇਹ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਰਿਪੋਰਟ। ਹਿੰਦ ਪਾਕ ਦੋਸਤੀ ਲਈ ਯਤਨਸ਼ੀਲ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਹਿੰਦ ਪਾਕ ਦੋਸਤੀ ਮੰਚ, ਫੋਕਲੋਰ ਰਿਸਰਚ ਅਕਾਦਮੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ, ਪੰਜਾਬ ਜਾਗ੍ਰਿਤੀ ਮੰਚ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਇੰਡੀਆ ਪੀਪਲਸ ਫੋਰਮ ਫੋਰ ਪੀਸ ਐਂਡ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਅਤੇ ਸਾਫਮਾ ਵੱਲੋਂ ਅਮਨ ਅਤੇ ਭਾਈਚਾਰਕ ਸਾਂਝ ਲਈ ਆਰੰਭੇ ਗਏ ਸਫ਼ਰ ਵੱਲ ਇੱਕ ਪੁਲਾਂਗ ਹੋਰ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਂਦਿਆਂ 23ਵਾਂ ਹਿੰਦ ਪਾਕ ਦੋਸਤੀ ਮੇਲਾ ਵਾਹਗਾ ਸਰਹੱਦ 'ਤੇ ਕਰਵਾਇਆ ਗਿਆ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਮੌਜੂਦ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਦੋਵਾਂ ਮੁਲਕਾਂ ਵਿੱਚ ਅਮਨ ਸ਼ਾਂਤੀ ਤੇ ਭਾਈਚਾਰਕ ਸਾਂਝ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਦਿੱਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਸੁਨੇਹੇ ਨੂੰ ਘਰ ਘਰ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਲਈ ਹਰ ਯੋਗ ਉਪਰਾਲਾ ਕਰਨ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਦੋਵਾਂ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਕੁੜੱਤਣ ਨੂੰ ਭੁਲਾ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਭਵਿੱਖ ਲਈ ਅਮਨ, ਸਦਭਾਵਨਾ ਤੇ ਵਿਕਾਸ ਦਾ ਢੁਕਵਾਂ ਮਾਹੌਲ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਮੰਗ ਕੀਤੀ। 14 ਅਗਸਤ ਦੀ ਰਾਤ ਤਾਰਿਆਂ ਦੀ ਲੋਏ ਅਟਾਰੀ ਵਾਹਗਾ ਸਰਹੱਦ 'ਤੇ ਮੋਮਬੱਤੀਆਂ ਜਗਾ ਕੇ ਭਾਰਤ ਪਾਕ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਸੁਲਝਾਉਣ ਤੇ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰਨ ਦੀ ਦੁਆ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਇਹ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਤੇਜ਼ਨਾ ਹਿੰਦ ਪਾਕ ਦੋਸਤੀ ਮੇਲਾ ਜਿਹੜਾ ਖਤਮ ਕੀਤਾ, ਜਿਹੜਾ ਦੂਜਾ ਪੜਾਅ ਸੀ, ਹਾਂਜੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਮਾਰਚ ਕਰਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਤੋਂ ਕੋਨੇ ਕੋਨੇ 'ਤੇ, ਪੁਣੇ ਤੋਂ, ਬੰਬੇ ਤੋਂ, ਹੈਦਰਾਬਾਦ ਤੋਂ, ਅਹਿਮਦਾਬਾਦ ਤੋਂ, ਰਾਜਸਥਾਨ ਤੋਂ, ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕਿ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਤੋਂ ਵੀ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਇੰਨੇ ਉਤਸ਼ਾਹ ਨਾਲ ਆਏ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਨਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਬਣੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੈਜੀਡੈਂਟ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਚੰਗੇ ਤਾਲੁਕ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਸਾਡੀ ਗੁਰਬਤ ਨਹੀਂ ਖਤਮ ਹੁੰਦੀ। ਇਸ ਲਈ ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਵੀ ਇੰਨਾ ਉਤਸ਼ਾਹ ਸੀ ਕਿ ਲੋਕ ਬੱਸਾਂ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ, ਬੱਸਾਂ ਤੋਂ, ਰੇਲਵੇ 'ਚੋਂ, ਬਾਈ ਏਅਰ ਆਏ ਨੇ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਉਤਸ਼ਾਹ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਦੋਨਾਂ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੀ ਸਾਂਝ ਦਾ ਮਸਲਾ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਕਿ ਗੋਲੀਆਂ ਦਾ ਕੋਈ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬਹਿ ਕੇ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਹੋਏਗਾ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਦੋਨਾਂ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗੁਰਬਤ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋਈ ਜੇ ਬਹਿ ਕੇ ਹੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਹਾਂਜੀ, ਅਤੇ ਇਹ ਵਪਾਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਵਪਾਰ ਆ ਉਹ ਵਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਦੁਬਈ ਤੋਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇਹ ਸਿੱਧਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੋਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿੱਥੇ ਟੈਕਸ ਘੱਟ ਨੇ, ਵਾਇਆ ਘੱਟ ਆ, ਪੈਟਰੋਲ ਘੱਟ ਹੈ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਘੱਟ ਹੈ। ਪਿਛਲੇ 23 ਸਾਲ ਸੇ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਪਰ ਹਿੰਦ ਪਾਕ ਦੋਸਤੀ ਮੰਚ, ਫੋਕਲੋਰ ਸੋਸਾਇਟੀ ਔਰ ਇਹ ਲਗਾਤਾਰ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਕਿ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਔਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜੋ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ 1947 14-15 ਅਗਸਤ ਕੋ ਹਮ ਅਲਗ ਹੋਏ, ਲੇਕਿਨ ਉਸਕੇ ਪਹਿਲੇ ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਸਾਲ ਕੇ ਹਮਾਰਾ ਜੋ ਇਤਿਹਾਸ ਹੈ ਹਮ ਸਾਥ ਮੇ ਰਹੇ ਔਰ ਇਹ ਜੋ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੈ ਹਮਾਰਾ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨੀਓ ਕਾ ਔਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀਓ ਕਾ, ਉਹ ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਸਾਲੋਂ ਕਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੈ। ਹਮ ਕੱਪੜੇ ਇੱਕ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਪਹਿਨਤੇ ਹੈ, ਹਮਾਰੀ ਜ਼ਬਾਨ ਇੱਕ ਹੈ, ਹਮਾਰੇ ਖਾਨੇ ਕਾ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਹਮਾਰੀ ਇੱਕ ਹੈ। ਤੋ ਇਹ ਧਿਆਨ ਮੇ ਰੱਖ ਕਰ ਹਮ ਇਹ ਲਗਾਤਾਰ ਡਿਮਾਂਡ ਕਰਤੇ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਦੋਨੋਂ ਮੁਲਕੋਂ ਮੇਂ ਆਨਾ ਜਾਣਾ ਆਸਾਨ ਹੋ। ਦੁਨੀਆ ਕੇ ਕਈ ਮੁਲਕ ਹੈ
अभी हमारे नज़दीक में बर्मा से लेकर आशियान मुल्क शुरू होते हैं, वहाँ कि एक मुल्क से दूसरे मुल्क में अगर जाना है तो आपको एक महीने का वीज़ा ऑन अराइवल मिल जा सकता है। वैसे हमारे यहाँ भी होना चाहिए, वीज़ा आसान होना चाहिए और मांग है। मैं यूथ के साथ बहुत काम करती हूँ, इंडिया पाकिस्तान यूथ दोनों तरफ से, और यूथ का जो हम देखें तो उनका बहुत सिंपल सा फंडा है कि वो चाहते हैं कि हम मिले। जैसे लड़कियाँ वहाँ से यहाँ आती हैं, कॉलेज की लड़कियाँ, वो सरोजनी नगर में शॉपिंग करना चाहती हैं, छोटे सपने हैं उनके। और जब सरोजनी नगर वो जब आई यहाँ पे तो पूरे ग्रुप को, कुछ 20-25 लड़कियाँ होंगी, जब वो दुकानदारों को पता चला कि ऐसे ऐसे ये पाकिस्तान से आए हैं, तो उन्होंने एक दुकानदार ने उनको फ्री में सबको एक एक साड़ी दी है, ये कहने के लिए कि मेरी साड़ी आज तक पाकिस्तान नहीं गई है, तो उनके लिए गर्व की बात है। तो ये मैं आपको इंसिडेंट्स बता रही हूँ, ये इंसिडेंट्स सच में होते हैं। जब आप उधर जाते हैं तो आपको बहुत इज्जत मिलती है। सिर्फ ये पहला एक और आखिरी देश है दुनिया का जहाँ पे आपको सिर्फ इसलिए इज्जत मिलती है क्योंकि आप भारत से आए हैं। और वही बात उन्होंने भी महसूस की है जब वो यहाँ आते हैं, तो मुझे भी ऐसे लगता था काम करने से पहले कि शायद आवाम नहीं चाहती है कि दोस्ती हो या पाकिस्तान के खिलाफ नफरत है, पर जब आप एक्चुअली जाके देखते हैं तो आपको पता चलता है ये नफरत नहीं है बल्कि बहुत प्यार है। बहुत बहुत ज़्यादा तरसते हैं लोग एक दूसरे से मिलने के लिए, एक दूसरे से को जानने के लिए। तो बस यही मैसेज है कि और आप कि बस जो हम डिसीशंस नहीं ले सकते हैं हर चीज़ का, बस यही रिक्वेस्ट है कि आप तरसाइए मत हमें। हम दोस्ती के लिए, हम दोस्त बनाना चाहते हैं, हम दोस्त हैं ऑलरेडी, मतलब ये हमारे खून में है दोस्ती, हम 5000 साल से एक थे, तो हमें और मत तरसाइए। हमें ये बॉर्डर जो है ये आर्टिफिशियल है, इसे खोल दीजिए। जब मैं छोटी थी तो मेरे पड़ोसी के घर में दरवाज़ा बंद होता था पर दिन के समय कुंडी नहीं लगी होती थी, मैं क्रॉल करके जाती थी और धक्का देके अंदर घुस जाती थी। हम चाहते हैं कि ये जो बॉर्डर है ये बिल्कुल वैसा ही पड़ोसी वाला घर बन जाए जहाँ हम जाएँ और जाके कभी यहाँ का ब्रेकफास्ट करें और लाहौर की में लंच करें, ये चाहते हैं प्यार दा, मुहब्बत दा पैगाम हैगा जिहड़ा इंसान ने उसदा आपसी दोस्ती चाहते हैं। ये तो एक सियासत है जिहड़ी कि वो इस चीज़ नूं गलत यूज़ कर रहे हैं, फिर भी इंसानां दे अंदर बेहद प्यार हैगा उधरों भी इधर भी। ये तो मुहब्बत है अखीर ते आके जित जिहड़ी हैगी ना वो सच्चाई दी होनी है, मुहब्बत दी होनी है। ये जिन्ने चिर मर्जी आपसे लड़दे रहन अखीर ते आके एक टाइम ते एक स्टेज ते आके सानूं इकट्ठियां बैठना ही पैणा, प्यार करना ही पैना, मुहब्बत की जित होनी है। सच्चे मार्ग चलते हैं उस तत् करे जहान, ये साढ़े गुरुआ ने कहा है। तो ये जिस अज या कल आखिर की अखीर ते आके जी जित है उस सच्चाई की वह मुहब्बत की वह होनी है। मैं हर सलाना है जर्मनी तो 23 साल हो गया, तो ये परमात्मा के उस अल्लाह के वाहिगुरू के अरदास है कि हे वाहिगुरु सानू सब नू समत बख्श कि असी प्यार नाल इस धरती रह सकीए। इहो देश है प्यार दा, मुहब्बत दा। थैंक यू। दीपक दोस्ती मंच फोकलोर सच अकैडमी पाकिस्तान इंडिया पीपल्स फोरम फॉर पीस एंड डेमोक्रेसी साफमा पंजाब जागृति मंच, ये सारिया संस्थावां पिछले 23 साल तो सरहद मोमबत्तियां जगाण आउंदियां। ये साडा मकसद ये है कि भारत ते पाकिस्तान दे दरम्यान रिश्ते बेहतर होण, अमन ते दोस्ती होवे। सरहदां ते जिहड़ी हिंसा हो रही है, जिहड़ा अतवाद चल रहा, जिहड़ी फायरिंग हुंदी है, ये रुकनी चाहीदी है। चाहे जवान साडे देश दे मरन, चाहे पाकिस्तान दे मरन, चाहे आम लोग सरहद ते साडे मरन जां पाकिस्तान दे मरन, ये मनुखता दा नुकसान है, मनुखता दा खून है। जिहड़ा सानू 71 साल साडी आजादी नूं हो गया, साडे इस खित्ते दे लोकां ने
कोई अमन चैन का दिन नहीं देखा, सुख का सह नहीं लिया। यूरोप तो दुनिया के होर देश आपस में हर खेत्र मिल वरत रहे, व्यापार कर रहे, लोग एक दूजे के देश ट्रेड तो टूरिज्म ले जाते हैं। पर यह जो दक्षिणी एशिया का खिता है, ये सेंट्रल एशिया, साउथ ईस्ट एशिया, साउथ एशिया, ये दरम्यान रेल तो रोड जी आवाजाई है वो ठप पई है, क्योंकि भारत के पाकिस्तान के रिश्ते बेहतर नहीं है। असं ये चाहते हाँ कि भारत के अंदर भी अमन होवे, पाकिस्तान के अंदर भी अमन होवे, ते सरहदां ते लोकां दा खुला डुला आना जाना होवे, ते जिंदगी दे हर खेत्र चों मिल वरत सकन। ये साडे दोनां देशां दे करोड़ां लोकां दी इच्छा है। इस खाश की पूर्ति लई असीं यतन कर रहे हां, सानू पूरा आस है, सानू इस खिते दे लोकां ते भरोसा है कि वह अमन ते दोस्ती चाहुंदे आ। एक ना एक दिन इस खिते च अमन ते दोस्ती दा माहौल जरूर बनेगा। ते अपील करदा आओ सारे मिलके एक शक्तिशाली लोक लहर बनाइए, जिहड़ी कि इन्हां इस खिते विच अमन ते सद्भावना लियाउण विच कामयाब होवे। हिंद पाक दोस्ती दे लई यतनशील संस्थावां ते इन्हां लोकां वल्लों कीती जा रही इह अनोखी पहल सच विच काबिले तारीफ है। ते अदारा अजीत दुआ करदा है हिंद पाक विचकार दोस्ती, अमन ते भाईचारक सांझ दा अजिहा रिश्ता बने कि इह दुनिया लई मिसाल बन जावे। सो हुण मैनूं परमजीत कौर सैनी नूं दिओ इजाजत ते तुसीं वेखदे रहो अजीत वैब टीवी।